हेलो गाइस, स्वागत है आपका प्रो पॉइंट सर्विस चैनल में। तो गाइस, जैसा कि देख सकते हैं हमारे पास एलजी कंपनी की 7 किलो की वॉशिंग मशीन है। इसमें प्रॉब्लम ये है, इसके अंदर जैसे हम पानी डालते हैं तो बटन बंद होने के बाद भी हमारा जो है पानी वो निकलता रहता है। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, बटन हमारा यहाँ से ऑफ है, ये देख सकते हैं। पानी हम इसमें डाल रहे हैं और हमारा जो पानी थोड़ा थोड़ा करके पाइप से निकल रहा है, आपको जैसे दिख रहा होगा थोड़ा बहुत। तो हमारा जो पानी वो निकल रहा है थोड़ा थोड़ा करके, देख लीजिए आप। देखिए ये जो पानी है थोड़ा थोड़ा करके हमारा पानी निकल रहा है। तो इस प्रॉब्लम को आज हम सोल्व करने वाले हैं। तो किस टाइप से सोल्व करेंगे ये आप वीडियो में पूरा वॉच करिए वीडियो को, तभी आप समझ पाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमें पीछे की साइड आके इसके बैक कवर के जो पेच हैं वो हम पेचों को हम खोल लेते हैं। ये इसके पेच हैं वो हम पेच खोलेंगे, सारे पेच हैं बैक कवर के वो हम खोल लेंगे, ठीक है। गाइस बहुत आसान और सिंपल तरीका बताऊंगा इसको ठीक करने का। आप अपने घर पे ही इसको ठीक कर सकते हैं बहुत आसान और सिंपल तरीके से। बैक कवर हमारा खोल लेना, हमें स्टेप से बाहर आ जाएगा, ठीक है। बैक कवर खुल गया। अब जैसे कि आप देख सकते हैं इसके ऊपर को भी पानी निकल रहा है। ये जो हमारा ड्रेन कोक बाल है यहाँ से हमारा पानी निकल रहा है, ठीक है। हमें जो काम करना वो यहीं पर काम करना है, यहीं से हमारी प्रॉब्लम सोल्व होएगी। ये जो हमारा पानी निकल रहा है इस टाइम, यहीं से हमारी प्रॉब्लम्स जो है इसकी सोल्व होएगी। ऐसा नहीं है कि बटन हमारा ख़राब हो गया है, कुछ ऐसा कुछ नहीं है। तो सबसे पहले ये हम हटा लेते हैं, इसका जो लीड होती है पानी वाली ऊपर से आती है बटन पे से। उसके बाद ये ढक्कन हम खोल लेंगे। ये इस पे चुंगड़ियाँ होती हैं तो चुंगड़ी हम इसकी खोल लेंगे। ये हमारा ढक्कन है, खोलने के बाद ये हमारा बाहर आ जाएगा, स्प्रिंग बाहर आ गया, बाल हमारा ये बाहर आ गया। बाल की कंडीशन आप देख सकते हैं क्या कंडीशन है। बाकी आप इसका अंदर साइड देख सकते हैं किस टाइप से थोड़ा गंदा हो रहा है। ये जो बाल है हमारा, हमें करना क्या है, ये बाल हमें चेंज करना है। ये हमारा बाल बहुत सॉफ्ट हो गया है, बहुत ख़राब हो चुका है, तो ये बाल हमें चेंज करना है। ये हमारे पास न्यू बाल है, ये आप देख सकते हैं न्यू बाल है, अच्छी कंपनी का ओरिजिनल बाल है ये हमारे पास। तो हम इसको बाल को डालेंगे। डालने के लिए सिंपली पहले हम इसको निकाल लेंगे, इसके अंदर से निकाल देते हैं इसको। निकालने के बाद इसमें हम इसको डालेंगे, बहुत आसान तरीके से डल जाएगा, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। ये स्टेप से हम इसमें डाल लेंगे, ठीक है। ये हमारा देखिए फंस रहा है, हम इसको फांस लेंगे। ये हमारा फंस गया अच्छे से। अब हमें इसमें क्या करना है, ये जो बाल है हम इसको लगा देंगे सीधा। लगाने के बाद इस स्प्रिंग जो है इसकी वो भी हम फांस देंगे, ऊपर से इसका कैप भी फांस देंगे, ठीक है। अब इसको जो है कस देंगे, जिस टाइप से हमने खोला था वैसे ही हमें इसको टाइट करना है। याद रखें इसको टाइट अच्छे से करें और इसकी चूड़ियाँ गलत टेढ़ा नहीं चढ़ना चाहिए। इसका जो ढक्कन है टेढ़ा नहीं लगना चाहिए, सीधा ही लगे, तभी पानी हमारा रुकेगा। हम इसको टाइट कर देंगे, पेचकस की मदद से थोड़ा टाइट कर देते हैं। ये हम पूरा इसको अच्छे से टाइट कर लेंगे, ठीक है। टाइट हमारा हो गया है, जैसे कि आप देख सकते हैं अच्छे से हमारा वर्क भी कर रहा है। ये जो लीड थी हटाई थी हमने, ये लीड भी हम इसमें लगा देंगे। ये हम इसका लॉक है, इसको फांस देते हैं। ये भी हमारा लॉक फंस चुका है, देख लीजिए आप, ठीक है। यहाँ से हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हमें करना क्या है, हमें मशीन को सीधा करके इसमें तो हम पानी जो है ऑन कर देंगे। हमारा जो पानी है इसको ऑन कर देंगे। ये हमारा पानी इसमें डलने लगा है, ठीक है गाइस। देख लीजिए हम इसमें पानी डाल रहे हैं। अब पीछे जैसा आप देख सकते हैं हमारा पानी बिल्कुल रुक चुका है। पानी हमारी मशीन के अंदर है और हमारा पानी बिल्कुल रुक चुका है। बटन हमारा ऑफ है, तो पानी भी देख सकते हैं हमारा पानी निकलना हमारा बंद हो गया। जिस टाइप से हमारा पानी निकल रहा था बंद पे, ठीक है। ऐसा होता है, कपड़े होते हैं मशीन में, पानी होता है, बटन हमारा ऑफ होता है और मशीन खाली हो जाती है पानी की तरफ से, हमारी बिल्कुल खाली हो जाती है। देख लीजिए बिल्कुल पानी हमारा निकलना बंद हो गया है। अब हमें करना क्या है, इसका बैक कवर हमें लगा देना है। ये हम इसका बैक कवर इसको लगा देंगे। तो गाइस हमारी वॉशिंग मशीन कंप्लीट हो चुकी है, बिल्कुल बैक कवर लगा देंगे। इसके पेच भी हम लगा देंगे जैसे जैसे हमने पेच खोले थे। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लें, चैनल को आप हमारे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि मैं ऐसे भी आगे वीडियो बनाता रहूँगा, आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहेगा। तो हम इस मशीन को सीधा करके इसका प्लग जो है हम लगा देंगे। हमारे आप पानी देख सकते हैं, मशीन में पानी भी पूरा भरा हुआ है। पानी हमारा बिल्कुल प्रॉब्लम्स जो थी हमारी सोल्व हो गई है। ये हमने अब बोर्ड में लगा दिया है, इसको ऑन कर देंगे। अब हम इसको चला कर देख सकते हैं, हमारी वॉशिंग मशीन एकदम कंप्लीट हो गई है। तो गाइस वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को आप हमारे सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है गाइस। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, उससे हमारा भी ओधा बढ़ता है, ठीक है।